नमस्कार। आज 6 अक्टूबर है। तकरीबन 3 अक्टूबर 2025 के आसपास की बात है या 2 अक्टूबर की बात है, श्योर नहीं है। ये जो सरकारी हॉस्पिटल्स छिंदवाड़ा, मध्य प्रदेश कह लीजिए, राजस्थान कह लीजिए, इन हॉस्पिटल्स में बच्चों का वो कफ सिरप जो कोल्ड ड्रिंक और क्या नाम से था, जिससे बच्चों की किडनी फेल कर गई। अब कई सारे बच्चे नहीं रहे, उनकी मौत हो गई। इस पे जो भी कोई एक्शन का तो मैं नहीं कहूँगा कि कोई एक्शन लिया गया, क्योंकि इसमें प्रथम दृष्टया देखा जाए तो जो दवा कंपनी है जो बना रही है ना, ऐसे दवाओं को जिसके सैंपल, कई सारे सैंपल 14-15 सैंपल फेल कर गए तकरीबन, तो भी सरकार ने उसको गो अहेड दिया कि हाँ तुम काम कर सकते हो। जब बच्चों की मौत की खबर आने लगी तो भी वो प्रथम दृष्टया उसको बंद नहीं कर रहे थे। उनको लग रहा था कि कुछ प्रॉब्लम है। कुछ डॉक्टरों ने बोला कि बच्चों को नहीं देनी चाहिए थी। आप बताइए कि उसमें जो भी केमिकल था, जो भी यूज़ किया गया उसमें, ये तो जब शिकायत आई तो सरकारी हॉस्पिटल के डॉक्टर ने बोला कि देखिए मैं आपके सामने वो दवा पी ले रहा हूँ। एक डॉक्टर सामान्यतया 35-40 की उम्र कह लीजिए, वो जब सिरप पिए तो कुछ टाइम बाद वो अपनी गाड़ी में बेहोश मिले। उनको बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करके बचाया गया, बहुत मेहनत करके उनको बचाया गया, नहीं उनकी भी जान जा सकती थी। आप बताइए कि मैं भारतवासियों से पूछना चाहता हूँ कि इसी में से आप लोगों में से कुछ लोग हैं जो कोई मूर्ति टूट गई, कोई बात हो गई, किसी हिस्ट्री पे, कोई इतिहास के लेकर कोई बात हो गई, तो आप एक दूसरे की जान मार देते हैं। एक दूसरे का मतलब आप इतना उपद्रव करते हैं कि दूसरे की मतलब पूछिए मत क्या करते हैं आप, लड़ झगड़ करके जान ले लेते हैं, है ना। अब आप किसी के घर कुछ मिल गया मांस तो आप जान ले लेते हैं, उस आदमी की जान ले लेते हैं। क्या आप लोगों में से किसी ने आंदोलन किया? क्या कोई विद्यार्थी संगठन या कोई भी संगठन कोई सामने आया? इससे पता चलता है कि सब जगह एक स्वार्थ है, सब जगह एक मिशन के तहत काम हो रहा है। कोई मतलब नहीं है किसी की जान जा रही है, कुछ भी हो रही है। इतने सारे बच्चे मरे, क्या किसी संगठन ने कोई तोड़फोड़ किया? क्या उस दवा बनाने वाली कंपनी के लोगों के साथ कोई ऐसा बर्ताव किया? अभी तक होता तो आप घर फूंक देते किसी का, है ना। कोई मूर्ति तोड़ दिया होता या कोई किसी के बारे में कुछ बोल दिया होता तो आप अब तक मूर्ति तोड़ दिए होते, खून खराबा कर दिए होते, है ना। तो इस तरह से देश आगे नहीं बढ़ेगा, है ना। इस तरह से देश आगे नहीं बढ़ेगा, है ना, क्योंकि गरीबों के बच्चे थे, उनके पास पैसे नहीं थे। सुनने में आया कि जेनरिक दवाएं थी जो मुफ्त में मिलती हैं, है ना। जन आरोग्य, ये प्रधानमंत्री, है ना, ये सब चीज़ें आप देखिए कि सरकार कितनी लापरवाह है। इसके पहले भी इतनी सारी घटनाएं हुई, क्या किसी ने सूद लिया? इसी में से अगर किसी पॉलिटिशियंस का या किसी बड़े आदमी के बच्चे का कुछ हुआ होता तब तक उस फैक्ट्री मालिक का घर फूंक देते, है ना। कानून भी इतना ढीला, पहले जब सरकार थी कांग्रेस की तो उसमें कानून बहुत सख्त था जेल जाने का, तो वो भी हटा दिया गया। जेल जाने का जो प्रोसीजर था उसको हटा दिया गया। अब सिर्फ पैसे की बात हो गई, इसीलिए दवाएं ऐसी बन रही हैं। सरकारी हॉस्पिटल में दवाएं दी जा रही हैं, आप उस पर भी सरकार कंट्रोल नहीं है। ड्रग्स कंट्रोलर से पूछा गया, जबकि क्या कहना है, उसने किसी का नाम नहीं लिया, किसी का दवा बनाने वाली कंपनी का नाम नहीं लिया, ना ही इससे संबंधित किसी व्यक्ति का नाम लिया,
है ना। इसका मतलब है कि आपके कुछ साँठ-गाँठ, कुछ इस तरह के चीज़ें हैं, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो गरीब के बच्चों की जान चली गई। ये कब तक ऐसा चलता रहेगा? इतनी हमारी संवेदनहीनता आ गई है हम लोगों के मन में। कोई जात विशेष का आदमी, एक तो जाति विशेष का आदमी जो है, अगर हम सीतापुर घटना की बात करें, अगर वहाँ पर कोई ब्राह्मण अध्यापक होता और किसी ओबीसी एससी एसटी के लोगों को मारता, तब तक उसको रिवार्ड मिल गया होता उस ब्राह्मण प्राध्यापक को, वो बीएसए के खिलाफ। और वहाँ उल्टा है, तो आप उसको जेल में डाल दिए हैं। अभी प्रयागराज में कुछ महीनों पहले एक सिटिंग विधायक को मारा गया, किसी एडवोकेट ने मारा। तो वहाँ क्या था कि वो जो विधायक था वो एससी एसटी समाज से आता था, जो भी एससी एसटी ओबीसी जो भी समाज से आता, उसको जो मारने वाला जो आम आदमी था वो सिंह था या जो भी था, कोई कार्रवाई नहीं हुई। क्यों? क्योंकि जाति विशेष का एक वर्ग है। अभी इसमें सीतापुर वाले कांड में मैं बच्चों की बात कर रहा था, लेकिन थोड़ी बात कर दूं कि जाति से रिलेटेड ही है। वो जो बच्चे गरीब बच्चे हैं उनका कोई वो नहीं है, वो किस जाति से आते हैं, कहाँ करने वाले हैं, इसीलिए ये सब है। अगर कोई इसमें कोई बड़े बड़े लोगों के बच्चे, किसी पॉलिटिशियन या किसी आईएएस पीसीएस के बच्चों का, या कुछ इस तरह के समाज में जो बड़े पैसे वाले लोग हैं उनका होता, तो आप देखिए क्या होता। अभी तक ब्रेकिंग न्यूज़ चल रहा होता। एक इसमें जो तमाम भूमियार संगठन या स्वर्ण संगठन नाम के जो लोग आ गए हैं, और उसमें कैसे बात कर रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ, अगर बीएसए के खिलाफ कार्रवाई हुई तो जन आंदोलन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। इससे क्या दिख रहा है? ये इसलिए दिख रहा है कि ये किस तरह की मानसिकता का जन्म हो रहा है। क्या ये अस्थायी रहेगा ऐसा है? ये जो ये पौधा लगा रहे हैं जातिवाद का जहर बोने का, इसके दूरगामी परिणाम इतिहास ने देखे हैं और भविष्य में भी देखने को मिल सकता है। ये कुर्सी, ये शासन रहना नहीं है किसी का भी, है ना। और जब अपने ऊपर बात आती है तो सब तब ध्यान आता है। अभी तक कितना भी समझा लीजिए, कितना भी बढ़िया से बता लिया जाए कि ये प्रॉब्लम आ सकती है, समस्या आ सकती है, लेकिन नहीं समझाती है। जब इंसान के ऊपर बीतती है तो समझाता हो, तब वो त्राहीमान करता है कि अच्छा मैं सोचा नहीं था सर, सोचा नहीं था। तो यही सब चीज़ें हैं। इसे पता चल रहा है कि कौन कितना देश सेवा कर रहा है ना। इस तरह की सरकार, इस तरह के लोग सिस्टम में रहेंगे, बिहार में प्रशांत किशोर जी जो भी वो उठा रहे हैं सवाल भ्रष्टाचार पे, 200 करोड़ 100 करोड़ क्या, वो लोग हैं कौन जिन्हें टारगेट कर रहे हैं? वो ओबीसी एससी एसटी समाज से आते लोग हैं। तो जाति का बोलबाला इस कदर है ना। लेकिन हाँ, चोरी करना, भ्रष्टाचार करना, पैसा रखना वो गलत है। मैं इसका एक मेरे पास सुझाव है कि जो भी पैसा चोरी करे, 200 400 500 करोड़ जो भी चुराए, वो पैसा क्या, उस आदमी को ना बिल्कुल उससे सारी प्रॉपर्टी सरकार किसी भी तरह से छीन ले, 1 रुपया भी ना दे, और वो भी उनको जेल डालने की जरूरत नहीं है, वो भीख मांगने का कगार पे आ जाए। उनकी सजा ये है कि वो भीख मांगे कोटरा लेकर के वो लोग,
ये सबसे बड़ी सज़ा है। ऐसा इस तरह से अगर हो गया और ये काम इस IAS के साथ भी हो, पॉलिटिशियन के साथ भी हो, वो भूल जाए कि उसने देश सेवा कितनी की थी। ना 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 ना, देश सेवा ऐसे लोग करते नहीं हैं। देश सेवा का ना पहला पहला वही रीज़न हो गया कि वो ऐसा करेगा ही नहीं। 40,000 50,000 रुपये वाले को आप पकड़ लेते हैं, अरबों खरबों रुपए जो लेके भाग जा रहा है जो है, उसको आप हाथ नहीं डालते हैं। अजीब हिसाब किताब हो गया है, कुछ पता ही नहीं चलता किस तरह से कैसे चलेगा ये भारत को कैसे देखा जाएगा। कुछ भी नहीं हुआ। बहुत प्रेशर है। जातिवाद का जहर जो है ना, ये हमेशा से भारत के माथे पे कलंक रहा है। और शायद ये श्योर है, ये 100% सच है कि मिटेगा एक दिन। ऐसा नहीं है नहीं मिटेगा, मिटेगा। लेकिन स्थिति जो है, परिणाम जो आएगी इसकी बहुत भयावह होगी। वो लोग ठीक उसी तरह से त्राहिमाम करेंगे जिस तरह से निची जातियों के साथ उन्होंने बर्ताव किया था। जब उस कदर उस लेवल पे आएंगे तो उन्हें महसूस होगा कि हाँ, इसका दंश कितना बुरा होता है। ऐसे किसी को प्यार से समझाइए, नहीं समझने वाला है ना। समाज में जब बहिष्कार किया जाता है समाज में ऐसे लोगों का, तो पता चलता है कि कितनी खराब स्थिति है। अपने देश में रह करके आप जो भी हल्ला मचाते हैं, ये हैं तो हम सिंह हैं, तो हम ब्राह्मण हैं, तो क्या है, हम चौहान हैं। पहले कहाँ थे जब अंग्रेज आए, 250 साल कूटे, तो कहाँ थे आप? कहाँ थी आपकी वो ताकत? क्यों नहीं दहाड़ते हैं जा करके अमेरिका के सीनेट में, सिक्योरिटी काउंसिल में? इसी को दहाड़ कहा जाता है। कोई टेक्नोलॉजी अपनी नहीं है। आज की जितनी टेक्नोलॉजी हैं, दवाएं हैं, मेडिकल साइंस है, इसी को कहा जाता है। आप कहेंगे कि हमारे ग्रंथ चुरा लिए गए, हम उसमें ये चीज़ था, वो लिखा हुआ था। अरे ठीक है, कर लिए गए। इतने हमारे देश के इतने लोग हैं पढ़ने, वो बताइए कोई खेल बताइए, फुटबॉल हो, चेस हो, ये सब। अब विश्वनाथानंद का नाम लेंगे एक दो प्लेयर का, लेकिन आप देखिए कि जो बड़े बड़े ओलंपिक होते हैं उसमें जीतता कौन है? स्वर्ण पदक किसके पास जाता है ना? कहीं पे हम कुछ वो करते हैं, कपड़े तक हमारे पास बांग्लादेश के आ रहे हैं बने बनाए। बड़े बड़े US पोलो एरो के कपड़े जो हैं वो बांग्लादेश से बन के आ रहे हैं। इस तरह का जहर बोया गया है। चलिए, धन्यवाद। बच्चों के लिए थोड़ा सा आंसू बहा लीजिए आप लोग, यही है। बहुत बहुत दुख होता है ऐसी चीज़ें, है ना। जब इंसान के ऊपर कुछ पड़ रही है, गरीबों के ऊपर, तो आपका दिल नहीं धड़क रहा है, कोई बात आपको हो जा रही है, वो भी आप ये देख के बोलते हैं कि सामने वाला कौन कितना ताकतवर है। जो ताकतवर है आप नहीं बोलते, कुछ भी सुन लेते हैं। जो कमज़ोर है से पीछे पड़ जाते हैं। तो आ रहे, बहुत हिम्मत है। और सब बाहर के लोग आए, यहाँ पर राज किए, बिल्डिंग बनाए, अभी तक उनके सब कुछ चल रहा है। लड़ पाते हैं आप लोग?
अपने बच्चों को आप सिखाते हैं भारत और ये वो भारत के चीज़ों को, संस्कृति पालन करो। अंदर अंडरवियर कौन सा पहनते हो, किस ब्रांड का? बच्चों को कौन से ब्रांड के बनाते हो? पैसे जो हैं कहाँ खाते हो, कौन से स्टाइल में खाते हो, जूते कौन से पहनते हो, ड्रेसिंग सेंस तुम्हारा क्या है? जो भी पहनते हो ड्रेस, तो पहले तो अपने बाहर अंदर से कितने भारतवासी दिख तो रहा नहीं है, कपड़ों भी तो लाओ भारतवासी। ठीक है, धन्यवाद।